सर्दी, खांसी एवं बुखार से छुटकारा पा सकते हैं। आजकल बहुत देखने को मिल रहा है कि लोगों को खांसी हो जा रहा है तो वो छूट ही नहीं रहा है, उसके बाद लगातार उन्हें बुखार सा महसूस होता है और बुखार भी रहता है। कुछ लोगों को बुखार भी रहता है जिसके कारण वे काफ़ी परेशान रहते हैं। ऐसी परिस्थिति के लिए होम्योपैथिक मदर टिंचर का ये 2 कॉम्बिनेशन बहुत ही कारगर सिद्ध हुआ है। आपसे चर्चा शुरू करने से पहले